नमस्कार मित्रों। आपने कई ऐसी लड़कियों को देखा होगा, स्त्रियों को, जिनके मुख में बहुत सारे चिन्ह होते हैं तिल के। गाल में भी 4-5 होंगे, नाक में होगा, मुख में होते हैं, मस्तक में होते हैं, और यदि ओवरऑल कहो तो बहुत ज़्यादा तिल की मात्रा होती है। ऐसे जातकों के लाइफ में कहीं ना कहीं इरिटेट की शक्ति बहुत ज़्यादा होती है। प्लस क्या होता है कि ये इनकी मैरिज लाइफ कहीं ना कहीं हैप्पीनेस नहीं होती है। संतान को लेकर भी प्रॉब्लम होती है, या तो हम ये कह सकते हैं कि प्रेगनेंसी लॉस हो गया, या बच्चा होकर ख़त्म हो रहा, क्योंकि जिनके चेहरे में बहुत ज़्यादा तिल होते हैं, ऐसी स्त्रियां प्रायः मैरिज लाइफ को लेकर ज़्यादा स्ट्रेस में रहती हैं। वीडियो सभी को शेयर करें। राधे राधे।